बच्चों, नए साल का तो तुमको बहुत इंतजार होता होगा, नहीं? और क्यों ना हो, आखिर नया साल नई खुशियां, नई उमंगें लेकर आता है, है ना? नया साल, खुशियां लाया नया साल, उमंगें लाया नया साल, आगे ही आगे बढ़ना सिखा रहा नया साल। समय ने बदली चाल, नए वर्ष की नई ताल, नए सुर और नए साज संग मुस्कुराया नया साल। आशाओं की उड़े गुलाल, झूमे तरु शाख और डाल, दिलों में लहराए तरंग, आनंद की बहार लाया नया साल। नए साल में करो नए वादे, पूरे होंगे तुम्हारे सब इरादे, नए पंखों संग उड़ो आज, मंगलमय है नया साल। एक और दिन जिसका हर बच्चे को इंतजार होता है वो है बर्थडे उर्फ जन्मदिन का, है ना? अब सुंदर वन में भी चंपू बंदर का बर्थडे आ गया। बर्थडे आ गया तो उसने क्या क्या किया, आइए सुनते हैं अगली कविता में। चंपू बंदर का बर्थडे आया, चंपू बंदर का बर्थडे आया, चंपू बंदर ने सबको बुलाया। बर्थडे में आया बड़ा बड़ा केक, केक के साथ मिला सबको शेक, शेक पीकर सबको मजा आया, चंपू बंदर का बर्थडे आया। बर्थडे में खेले गए मजेदार गेम, कोई बना राजा तो कोई बना मेम, गेम शंकी भालू को नहीं खिलाया, चंपू बंदर का बर्थडे आया। शंकी भालू अब तो गया रूट, चंपू ने दिए फिर उसको लाल बूट, बूट पहन शंकी खूब इतराया, चंपू बंदर का बर्थडे आया। गोलगप्पे भी थे और थी कचौड़ी, मोनू हाथी को पसंद आई पकौड़ी, चीकू खरगोश ने पिज्जा खूब खाया, चंपू बंदर का बर्थडे आया। चंपू को मिले सुंदर उपहार, मम्मी ने दी उसे लाल लाल कार, कार देखकर चंपू को मुस्कुराया, चंपू बंदर का बर्थडे आया। चंपू ने फिर रिटर्न गिफ्ट बांटे, सबने कहा बाय बाय जाते जाते, नींद में भी चंपू को गिफ्ट नजर आया, चंपू बंदर का बर्थडे आया। चंपू बंदर का बर्थडे आया, चंपू बंदर ने सबको बुलाया। बच्चों, आजकल ठंडी का दिन है, ठंडी के दिन का अपना लुत्फ होता है ना? मुस्कुराती गाती आई ठंडी, मुस्कुराती गाती आई ठंडी, पप्पू को भाए मजेदार ठंडी। पप्पू स्वेटर पहने फुल फुल, पप्पू को जाना नहीं पड़ता स्कूल, खाने को मिलती चोखा और लिट्टी, ठंडी में स्कूल की हो गई छुट्टी, पप्पू को भाए मजेदार ठंडी। छुट्टी में मिलती पप्पू को टॉफी, मम्मी लाकर देती गरम गरम कॉफी, पप्पू की हो गई पूरी मौज मस्ती, घूमता रहता दिन भर सारी बस्ती, पप्पू को भाए मजेदार ठंडी। परियों के किस्से सुनाती नानी, पप्पू पढ़ता जासूसी कहानी, अलाउद्दीन का जिन्न से लगता अपना, सोते जागते देखता मीठा मीठा सपना, पप्पू को भाए मजेदार ठंडी। मुस्कुराती गाती आई ठंडी, पप्पू को भाए मजेदार ठंडी। हर बच्चा कुछ ना कुछ सोचता है कि वो बड़े होकर क्या बनेगा। क्या आप जानते हो आप क्या बनोगे? अगली कविता है क्या बनोगे। बड़े होकर क्या बनोगे? मैं बनूंगा डॉक्टर, लोगों की मैं तो दिल से सेवा करूंगा, सच्चाई से अपना काम पूरा करूंगा, गरीब अमीर में ना फर्क करूंगा, ना हो कोई बीमार ये नारा रखूंगा। बड़े होकर क्या बनोगे? मैं बनूंगा इंजीनियर, बड़े बड़े मैं पुल बनाऊंगा, लोगों को रहने को घर बनाऊंगा, कभी न कोई घोटाले करूंगा, देश के निर्माण में नाम करूंगा। बड़े होकर क्या बनोगे? मैं बनूंगा कमांडो, फाइटर प्लेन में चलाना सीखूंगा,
हर वार का जवाब मैं देना सीखूंगा, सारे आतंकवादियों का नाश करूंगा, देश का नाम ऊंचा हो ऐसा काम करूंगा। बड़े होकर क्या बनोगे? मैं बनूंगा नेता, पढ़ लिखा कर ऐसा काम करूंगा, देश का ऊंचा ही ऊंचा नाम करूंगा, गरीबी को मैं जड़ से मिटाऊंगा, छल कपट को मिटा कर रहूंगा। तो बच्चों, आप भी सोच लो कि आप बड़े होकर क्या बनोगे। परंतु बड़े होकर कुछ बनने के लिए सबसे जरूरी होता है ज्ञान। अगली कविता है ज्ञान के मोती। ज्ञान से उन्नति, ज्ञान से प्रगति, देश की आधारशिला ज्ञान के अमृत मोती। बच्चे कल की आस, बच्चे कल का विश्वास, जब बच्चे ज्ञान बढ़ाते देश का होता है विकास। गर हो आगे बढ़ने के अरमान, छूना चाहते हो जो आसमान, कोशिश करो ज्ञान के मोती पाने की, तुम्हारे कदमों तले होगा फिर सारा जहान। जब पहली पहली बार स्कूल जाते हैं तो कितना मजा आता है ना? कोई बच्चा रो रहा होता है, कोई बच्चा शोर कर रहा होता है। अब इस स्कूल में क्या हुआ, चलिए सुनते हैं अगली कविता में नन्ही बबली की बड़ी सी बात। गर्मी ने जब सबको बाय बाय किया, रिमझिम बारिश ने मन हर लिया, नन्ही बबली होने लगी उतावली, पहली बार स्कूल जा रही थी बबली। स्कूल में नन्हे नन्हे बच्चे मुस्कुराने लगे, सब हंसने खेलने गुनगुनाने लगे, गुलाबी साड़ी पहन उनकी टीचर आई, संग अपने खुशियों की फुहार लाई। टीचर ने प्यारी